अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ज़िया रहमान और आप देख रहे हैं ज़िया इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये 30 एम्पेयर का डिजिटेक्स का जो है चार्जर है। तो ये चार्जिंग नहीं कर रहा है, बैटरी को जो है डिजिट पे शो कर रहा है, लेकिन जो है चार्जिंग जिस तरह मेन पे लगाते तो ये चार्जिंग बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो ये सीरीज़ बिल्कुल जो है लोड नहीं ले रहा है। तो ये बटन ऑन ऑफ जो है हमने करके चेक कर लिया, इसका मसला नहीं है, चार्जर के अंदर जो है मसला है। तो इसको जल्दी जल्दी जो है हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो उतने तक कोई दोस्त अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में हम आपको जो है चार्जर रिपेयरिंग का मुकम्मल तरीका बताएंगे, किस तरह चेक करना है। इसमें जो है फॉल्ट जो है बहुत सारे आते हैं। तो ये मुकम्मल जो है शॉर्ट था, हमने सीरीज़ में चेक कर लिया था इसको। ये नो प्लस के साथ हमने फ्यूज़ को डायरेक्ट करके जो है चेक कर रहे हैं। तो ये फुल शॉर्ट जो है शो कर रहा था। तो ये आप देख सकते हैं सीरीज़ जो है फुल ऑन कर रहा था विदाउट लोड, मतलब बैटरी के साथ अटैच नहीं है। तो जल्दी जल्दी जो है इसे ओपन कर लेते हैं, सर्किट को बाहर निकाल लेते हैं और इसके जो है फ्यूज़ जो है वो लगा देते हैं। मेरे पास फ्यूज़ जो है 4-5 एम्पेयर का छोटे साइज़ में अवेलेबल था नहीं, मेरे पास 10 एम्पेयर में छोटे साइज़ में था, लेकिन वो मसला करेगा। शायद चार्जर में कोई मसला बन जाए तो वो जल्दी फ्यूज़ नहीं होगा, इसके साथ जो है बहुत सारे कंपोनेंट जो है वो फिर ब्लास्ट कर जाते हैं। तो मैं पतली कोई तार लेके जो है फ्यूज़ बना के लगा दूँगा, ताकि कोई शॉर्टेज वगैरह हो जल्दी जो है वो फ्यूज़ जल जाए। तो ये मैंने तार ले लिए, इसको 2 तारें पतली लेके जो है तो फ्यूज़ जो है बिल्कुल शॉर्टकट जो है नहीं लगा देना, ये जो है डायरेक्ट हो जाएगा। मैंने फ्यूज़ जो है थोड़ा सा राउंड जो है घुमा के लगा दिया, मतलब जो है इसके अंदर थोड़ा सा फासला रख के जो है फ्यूज़ को लंबा करके लगाए, ताकि कोई जो है शॉर्टेज वगैरह आए तो फ्यूज़ गर्म होकर जल्दी जो है जल जाए। तो ये फुल शॉर्ट शो कर है फ्यूज़ लगाने के बाद। इसके बाद जो है हम इसके मॉसफेट जो है वो निकालेंगे। इसके अंदर जो कंपनी ने यूज़ किए थे 9N90, जिसका ये बना हुआ है चार्जर डिजिटेक्स का। तो ये 9N90 लगे हुए थे 2, तो ये शॉर्ट थे। तो इसको निकाल के चेक भी करेंगे। इसमें ज़्यादातर जो है एक शॉर्ट हो जाती है 9N90 और एक जो है वो ओके हालत में होती है। तो दोनों एक साथ जो है शॉर्ट नहीं होते। वो जब चार्जर बिल्कुल ब्लास्ट हो जाते हैं और रजिस्टर वगैरह जो है आईसी वगैरह जब ब्लास्ट होते हैं तो उस टाइम जो है वो दोनों शॉर्ट हो जाते हैं। तो इसमें जो है ब्लास्ट का कोई जो है चक्कर नहीं था, इसका जो है सिर्फ शॉर्ट शो कर रहा था और फ्यूज़ जो है वो बर्न हो गया था। तो इसका इंशाल्लाह जो है ज़्यादा काम नहीं होगा, इसका मॉसफेट का ही मसला होगा और आईसी वगैरह कुछ कंपोनेंट जो होंगे वो चेक भी करेंगे, उसके बाद लगाएंगे। इस तरह नहीं है कि सिर्फ चेंज करना है, चेक करके लगाने। ये हमने डायोड रेंज पे मीटर को रख लिया। ये ड्रेन और सोर्स पे हम चेक करें तो बिल्कुल 0-0 जो है वो शॉर्ट बता रहा है। ये मॉसफेट जो है गेट के साथ भी शॉर्ट बता रहा है, मुकम्मल शॉर्ट है। 9N90 है इसका नंबर, 9 एम्पेयर 900 वोल्ट का है ये। तो ये ड्रेन और सोर्स पे चेक करें, वैल्यू सही दे रहा है। गेट के साथ जिस तरह पल्स देते तो ये मॉसफेट ऑन हो जाते हैं, बिल्कुल ओके काम कर रहे हैं। तो एक मॉसफेट जो है इसका बिल्कुल ओके। तो इसके बाद जो है यहाँ पे UC 3843 आईसी लगी हुई है। तो इसके साथ जो है 5 नंबर पिन आईसी का और 7 नंबर पिन आईसी के साथ ये 24 वोल्ट का जीनर लगा हुआ है। तो हम 24 वोल्ट जीनर जो है वहाँ पे जो है वैल्यू चेक करेंगे। तो ये डायरेक्ट आईसी के साथ इसका कनेक्शन है, तो इस पे वैल्यू चेक करेंगे। ये 0-0 बिल्कुल शॉर्ट बता रहा है, तो इसका मतलब है कि जीनर या आईसी शॉर्ट है। तो इस केस में तकरीबन जो है वो आईसी शॉर्ट होती है। तो आईसी मैंने निकाल ली है, तो ये इसकी वैल्यू जो है वो बराबर होगी। इस साइड से डायोड, एक साइड से जो है वो जीनर 24 वोल्ट जो लगा हुआ है उसका डायोड की वैल्यू आ रही है, दूसरी साइड से नहीं आ रही, तो बिल्कुल ओके है। हम आईसी जो है वो भी चेंज करेंगे और मॉसफेट भी चेंज करेंगे। उससे पहले जो है ये डायोड लगे हुए गेट पे, गेट और सोर्स पे 10K का रेजिस्टेंस लगा हुआ, वो भी चेक कर लेना है। तो तसल्ली कर लेनी है। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि ड्राई का मसला होता है, फिर डायोड या कोई रेजिस्टेंस का मसला होता है, तो चार्जर जो है वो एम्पेयर नहीं निकाल रहा होता। तो इसका जो है डायोड जो है डायोड की वैल्यू चेक कर लेनी है।
तो मेरे पास इस तरह मसला भी आया है कि ये डायोड जो है एक साइड से वैल्यू सही दे रहा होता है, दूसरी साइड से जो है वो लीक शो कर रहा होता है। तो वो उस केस में जो है वो डायोड जो है चेंज करने हैं लाजमी, नहीं तो फॉल्ट बाद में जो है ये पैदा करेगा मसला। तो ये डायोड एक साइड से वैल्यू दे रहे थे, दूसरी साइड से नहीं दे रहे थे, बिल्कुल ओके है। ये वापस लगा देने, तो ये चेक लाजमी करने, तसल्ली कर लेनी है। तो इसके बाद जो है डायोड लगाने के बाद जो है हम जो कंपोनेंट इसके शॉर्ट थे वो लगा देंगे, और फिर इसको जो है चेक करने का तरीका भी बताएंगे, क्योंकि बाज़ों का जो है प्रोटेक्शन का मसला होता है। तो चार्जर का स्विच लगाने के साथ ही जो है वो मॉसफेट या आईसी एक चीज़ जो है शॉर्ट हो जाती है, तो उसका तरीक़ाकार भी आगे हम बताएंगे। ये मैंने 2 ले लिए 20N60 मॉसफेट, तो मैं 9N90 यूज़ नहीं करूँगा, 20N60 2 यूज़ करूँगा। उसका ये फ़ायदा होगा कि चार्जर जो है वो 30 एम्पेयर का है, और इसका जो है चार्जिंग जो है ज़्यादा होता है, इस वजह से जो है 9N90 काम नहीं करेंगे, और 20N60 सिंगल भी काम नहीं करेगा। तो इसका ये इलाज है कि 20N60 डबल लगा दो, तो इंशाल्लाह ये दोबारा ख़राब नहीं होगा। ये मैंने UC 3843 लगा दिया न्यू। इसके बाद जो है हम रीडिंग चेक करेंगे कि आईसी के अंदर न्यू के अंदर कोई मसला तो नहीं है। तो ये रीडिंग एक साइड से डायोड की वैल्यू दे रहा है, दूसरी साइड से नहीं दे रहा है, तो बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे जो है मैंने 20N60 डायरेक्ट लगा दी थी, तो इसका यह गलत तरीका है। तो ये जो है सबसे पहले 20N60 को चेक करेंगे, उसके बाद जो है लगाएंगे। मैंने ये वापस निकाल ली थी, तो इस तरह नहीं करना। इस तरह करेंगे तो बाद में जो है मसले पैदा होंगे, क्योंकि गेट काम नहीं कर रहे होते, तो चार्जर जो है दोबारा ख़राब होने का ख़तरा होता है। तो हम ये चेक करेंगे ड्रेन और सोर्स पे वैल्यू, उसके बाद गेट को पल्स देंगे। गेट्स को पॉजिटिव के साथ पल्स दे के ये देख लो इसकी वैल्यू चेंज हो गई, तो ये बिल्कुल ओके है। ये गेट ड्रेन सोर्स इसके मुकम्मल जो है बराबर वैल्यू दे रहे। तो इसके बाद जो है हम मॉसफेट लगा देंगे। इसके मॉसफेट के पीछे जो है ये अब्रक पेपर लाजमी रखना है, नहीं तो हीट सिंक के साथ शॉर्ट हो जाएगा। तो हीट सिंक के साथ शॉर्ट हो जाए मसला तो नहीं है, बहरहाल लाजमी ख्याल करना है ताकि हीट सिंक के साथ शॉर्ट ना हो। हीट सिंक के साथ कोई और चीज़ लग गया बॉडी का, तो चार्जर मुकम्मल शॉर्ट हो जाएगा। तो बेहतर हल है अब्रक जो है लाजमी रखना है। अब्रक जो है वो रख लेना है, उससे ये होगा हीट सिंक के ऊपर बंदा हीट भी चेक कर लेते हैं हाथ रख के, और बॉडी के साथ शॉर्ट होने का भी ख़तरा नहीं होता है, जो है महफूज रहता है चार्जर। तो ये अब्रक बराबर करके स्क्रू फुल टाइट करना है। हीट सिंक और मॉसफेट के बीच में गैप बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मॉसफेट और हीट सिंक के दरमियान अगर गैप होगा तो मॉसफेट जो है वो हीट सिंक की तरफ जो है सही जाएगा नहीं। उसका ये नुकसान होगा कि मॉसफेट गर्म होकर जो है ब्लास्ट कर जाएगा या शॉर्ट हो जाएगा। तो ये जो है फुल टाइट करके हीट सिंक साथ बराबर करके लगा देना है। इसके बाद हम ये सोल्डरिंग कर रहे हैं जल्दी सोल्डरिंग के बाद जो है फिर चेक भी करेंगे इसको कि हमारे वोल्टेज जो है बराबर बन रहे हैं, क्योंकि मॉसफेट सिर्फ चेंज नहीं करने हैं, चेकिंग भी करना है, क्योंकि बाद में फिर जो है ये ख़राब हो सकता है। ये लेग जो है एहतियात के साथ काट लेनी, आंखों में लगने का ख़तरा होता है कटर के साथ, तो आराम से जो है काट लेने। इसके बाद जो है इसके मॉसफेट के सेंटर में जो है पीछे प्रिंट्स वाली साइड से यहाँ पे जहाँ पे हमने सोल्डरिंग की थी, ये सफाई जो है अच्छी तरह से कर लेना है, ताकि कचरा वगैरह इसके ऊपर ना रहे। कचरा रहेगा उसके मसला बाद का चार्जर कर लेते हैं कि ये हमने साफ़ कर लिया। इसके बाद हम सीरीज़ में जो है सिर्फ टार्क देंगे, मतलब डायरेक्ट नहीं लगाएंगे इसमें। तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहे, तो मैं बटन ऑन ऑफ करके चेक करता हूँ, ये भी कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है ये एक बटन का तार जो है टूटा हुआ था, तो यहाँ बटन का तार मैंने लगा दिया था, वो फिर मसला कर रहा था। आगे वीडियो में आप देख सकते हैं, क्योंकि मेरे से कनेक्शन जो है उल्टा लग गया था। तो ये तार जो है इसका इंसुलेशन उतार लेते हैं, सोल्डर लगा के फिर इसका टांका लगा देते हैं, फिर चेक करते हैं इसको। तो इसका कनेक्शन मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पे मेरे से थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था, इसका टांका ये नहीं काम कर रहा था, ये स्विच भी निकला हुआ था, यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं बन रहा था। तो ये स्विच के अंदर जो है एक तार निकला हुआ था, ये फिर ऑन नहीं हो रहा था, क्योंकि ये चार्जर जो है पहले जिससे होके आए ये ख़ुद खोल के जो है लाया था।
मतलब जो है पहले घर में खोल के चेक किया था कि कोई फ्यूज़ वगैरह तो नहीं जला हुआ, क्योंकि फ्यूज़ के ऊपर उन्होंने तार जो है लपेट मतलब जो है ऊपर ग्राउंड दे के लगा दिया था कि पता चल जाए कि सिर्फ फ्यूज़ तो नहीं जला हुआ। तो फ्यूज़ का मसला नहीं था, दोबारा से जो है वो तार जो है जला हुआ था, उनका काम नहीं बना था। तो ये जो है स्विच का जो है हमने तार लगा दिया था। यहाँ पे वोल्टेज आ रहे थे लेकिन जो है आगे पास नहीं हो रहे थे। तो मैंने जब चेक किया तो इसका एक कनेक्शन जो है वो बटन का वो मैंने उल्टे साइड से लगाया था, वो भी मैंने सीधा कर दिया था, क्योंकि स्विच के लिए एक साइड जो है वो कट करता है, दूसरा साइड तो डायरेक्ट ब्रिज पे जाता है। तो इसके बाद जो है हम सीरीज़ पे जो है लगा देंगे। ये मैंने सिर्फ टार्क दे दिया, टार्क देने के साथ जो है ये आउटपुट पे वोल्ट हमारे आ गए हैं। तो ये कनेक्शन हमारा उल्टा था, ये हमारा ओके हो गया है। इसके बाद टार्क देंगे, उसके बाद फिर आउटपुट पे वोल्ट चेक करेंगे। तो ये बिल्कुल ओके बन रहा है। इसके बाद मीटर को जो है वो 20 वोल्ट पे हम सेट कर लेते हैं। मीटर का जो है लाइट मैंने ऑन कर लिया है। ये इसका स्विच जो है वो टार्क दे के हम वोल्ट चेक करेंगे, डायरेक्ट नहीं लगाना। तो 13.914 वोल्ट बन रहे हैं, ये बिल्कुल ओके है। इसको स्विच जो है मैंने डायरेक्ट लगा दी है। सीरीज़ जो है मैं बैट्स के साथ जिस तरह अटैच करता हूँ तो सीरीज़ फुल ऑन हो जाता है। तो चार्जर जो है अम्पेयर सही निकाल रहे हैं, बिल्कुल ओके। तो ये चार्जिंग बिल्कुल ओके कर रहा था। इसके बाद जो है हम अम्पेयर मीटर के साथ अम्पेयर भी चेक करेंगे। ये 0 पे करके ये तकरीबन 18.7 अम्पेयर दे रहा था। तो ये 18.5 अम्पेयर दे रहा था, बिल्कुल ओके था। हमारा चार्जर बिल्कुल ओके हो चुका है। ये चार्जर मैं निकाल लेता हूँ। उसके बाद फ़ैन भी इसका जो है वो लगा देंगे। बॉडी के अंदर जो है मैंने वीडियो फास्ट करके बॉडी के अंदर फिट कर देंगे। ये फ़ैन भी इसका लगा हुआ, और इसका मीटर वगैरह लगा के भी चेक करवाएंगे कि ये एम्पेयर जो है कितने जो है निकाल रहे हैं। फ़ैन का जैक लगा दिया, ये स्क्रू हटा देंगे, बॉडी के अंदर जो है नहीं जाए, क्योंकि अंदर जो है मसला बनाता है, कोई एक कनेक्शन जो है शॉर्ट होने का ख़तरा होता है। ये स्क्रीन में जो है डिजिट इसका इस तरह आ रहे थे 12, ये बिल्कुल ओके थे। तो ये मैंने सीरीज़ में लगा दिया था, बिल्कुल ओके लोड ले रहा है। ये डायरेक्ट में लगा दिए तो ये आप देख सकते हैं 17.3 एम्पेयर आ रहा है, बिल्कुल ओके है। ये इसका डिस्प्ले बिल्कुल ओके था, वीडियो में इस तरह आ रहा था। तो ये 17.2 17.89 इस तरह वोल्ट आ रहे थे, अम्पेयर सॉरी, वोल्ट जो है 13.2 थे। तो ये जो है अम्पेयर बिल्कुल ओके निकाल रहा था, कोई मसला नहीं था इसके अंदर चार्जिंग वगैरह का। ये 18.45 पे चला गया है, बिल्कुल ओके काम कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चार्जर बिल्कुल ओके हो चुका है, और बिल्कुल जो है बराबर हो, बिल्कुल गर्म नहीं हो रहा है, बिल्कुल ज़बरदस्त चल रहा है। तो इसके साथ हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। अगर वीडियो जो है आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।